मेरी बहन का है। यहाँ का मंदिर है, मतलब शिवलिंग के लिए मंदिर बना रहे थे। अच्छा जी। वो बह गया सारा। अच्छा पीछे खेत था आगे हाँ इधर से आगे घर। था खेत ना, हाँ जी। पीछे था यहाँ घर मंदिर, मतलब घर पूरा हो गया कुछ नहीं, पीछे जी। पूरा था मतलब बन गया था ना। पहले अच्छा। जरा तो पिछली बार थी, लकड़ी का काम वो था। आदमी वगैरह ठीक है आपके नहीं, लिए। रहने वाले थी वो, सारा सामान रखा था मैं इसमें ना। यार घर देख अच्छा पीछे। अगली साल अभी रहना था उन्होंने। अच्छा सामान सुन रखिए हाँ, था। सब कुछ चलो यार आदमी रहे ठीक ठाक ना आप बाकी जानते क्या कर सकते हो। हैं।